तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आपका स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने चैनल एसआर इनोवेटर में, जहां हम आपको सिखाते हैं ऐसे कार्टून वीडियो बनाना। जहां हमने पिछले वीडियो में सीखा कि हम किस प्रकार से कार्टून स्टोरी यानी कि कार्टून शॉर्ट वीडियो का एनिमेशन करते हैं। आज की इस वीडियो में हम उसी एनिमेशन में जो है हमने कहा था कि आपको फ़नी ऑडियो तथा जो मीम्स वगैरह होती हैं उसे ऐड करके अपनी स्टोरी यानी कि कार्टून शॉर्ट वीडियो को और भी बेहतर बनाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम चलते हैं काइन मास्टर में। तो यहाँ पर आ चुके हैं काइन मास्टर में, उस वाली फाइल में जिसे हमने आपको दिखाया था, और हमने कुछ ही सीन्स को आपको दूसरी फाइल्स में ऐड करके भी दिखाया था। जैसे कि हमने ये वाली जो पीएनजी है, ये भी हमने आपको सेव करना भी बताया था कि आपको किस प्रकार से इनकी पीएनजी को सेव करना है। ठीक है, अभी स्प्रिंटेक्स में बताया था, वो हमने पिछले पार्ट्स में बताया था। और अब यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर फ़नी ऑडियो को ऐड करेंगे। तो फ़नी ऑडियो को हम यहाँ पर से ऐड कर लेते हैं, जो कि हमारे पास ये वाली होगी, ये सुन सकते हैं आप। ठीक है, तो यहाँ पर हमने ये वाली ऑडियो को यहाँ पर ऐड कर लिया। ठीक है, ऐड करने के बाद अब इसे जो ऊपर वाला सीन है यहाँ पर हम थोड़ा इसे बढ़ा देंगे। इसे लगभग हम इतना रखेंगे। ठीक है, ज़्यादा रखने की ज़रूरत नहीं है, इतना हम रखेंगे। और इसके बाद क्या करेंगे, इसको आपको सेव कर लेना है। देखिए, यहाँ पर एक बार मैं प्ले करके दिखा देता हूँ कि ऑडियो ऐड करने के बाद यहाँ पर हमारा सीन किस प्रकार से बना है। क्या खूब दिखती हो, बड़ी सुंदर लगती हो। हाँ, क्या खूब दिखती हो, बड़ी सुंदर लगती हो। सच्ची सच्ची, हाँ सच्ची में, मुझे मुझे, हाँ मुझे में। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमारा जो सीन है वो बन चुका है। यहाँ पर मैं इसे डाउनलोड करूँगा, और डाउनलोड करने के बाद मैं इसमें जो है मीम्स वगैरह वो ऐड करूँगा। तो यहाँ पर मैंने पहले से इसे डाउनलोड करके रखा हुआ है। मैं यहाँ पर बैक चलूँगा, बैक जाने के बाद यहाँ पर न्यू फाइल्स लेंगे, और यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके यहाँ पर क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, और जो एनिमेशन हमने अभी सेव किया उस वाले एनिमेशन को हम इंपोर्ट कर लेंगे, जो कि हमारा ये वाला एनिमेशन है। देखिए, एक बार प्ले करके देख लेते हैं। हाँ, तो ये वाला एनिमेशन है। इस वाले एनिमेशन में हम मीम्स वगैरह को ऐड करेंगे। मीम्स को ऐड करने के लिए यहाँ पर पहले हम सीन्स को कट करेंगे। तो सीन को यहाँ पर से कट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये 66 यानी कि 566 पर ये वाला लड़का वाला, और 567 पर यहाँ पर आ रहा है। तो 567 पर यहाँ पर हमारा ये सीन जो है कट जाएगा, और 566 पर ये वाला सीन रहेगा। ठीक है, इसी प्रकार से आगे के सीन को भी हम काट लेंगे, यानी कि अलग कर लेंगे। यहाँ पर भी वही है नंबर। ठीक है, तो यहाँ पर भी 567। और इस प्रकार से सीन को काटने के बाद अब यहाँ पर मीम्स को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैं जल्दी से मीम्स जो है एक फुल वीडियो है, जो कि मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूँगा। ठीक है, वहाँ से आप जाके इसे डाउनलोड कर लेना। तो फिलहाल यहाँ पर मैंने मीम्स को ऐड कर लिया, और ऐड करने के बाद अब इसमें से जो मीम्स मुझे चाहिए उसे मैं जल्दी से कट कर लेता हूँ। कॉमन वाली मीम्स को हमने यहाँ पर से अलग कर लिया है। अलग करने के बाद अब जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे हम डिलीट कर देंगे यहाँ पर से। ठीक है, और अब यहाँ पर मीम्स को सेट करेंगे। यहाँ पर ये मीम्स रखे, इसे हम जूम करेंगे, यहाँ पर जाएंगे इस वाले ऑप्शन पर, और इस वाले ऑप्शन में यहाँ पर हम इसे सेट कर लेंगे। इस प्रकार से सेट करने के बाद अब यहाँ पर आ जाएंगे, और ये वाली जो वीडियो है इसे हम रखेंगे लास्ट में।
और यहाँ पर आएंगे इस वाली वीडियो पर और इसे यहाँ पर सेट करेंगे। सेट करने के बाद यहाँ पर जाएंगे और इसे भी हम जूम कर देंगे। इसी प्रकार से यहाँ पर इस वाली वीडियो को भी और अब यहाँ पर मैं इसे आपको एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ। चलिए यहाँ पर एक बार इसे सेट कर लेते हैं सही से। अब यहाँ पर मैं इसे एक बार आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। क्या खूब दिखती हो, बड़ी सुंदर लगती हो। हाँ क्या खूब दिखती हो, बड़ी सुंदर लगती हो। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। सच्ची सच्ची हाँ सच्ची में। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। मुझे मुझे हाँ मुझे में। इस प्रकार से आप YouTube शॉर्ट वीडियो के लिए अपनी कार्टून स्टोरी बना सकते हैं। तो यहाँ पर कहना चाहूँगा कि अगर आपको कार्टून शॉर्ट वीडियो के लिए कार्टून कैरेक्टर चाहिए तो आप जा सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल पर, जहाँ मैंने उसकी जो PNG है यानी कि जो भी हमने AI से कार्टून कैरेक्टर क्रिएट किया उसकी PNG को हमने टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया है। ठीक है, वहाँ पर देख लेना। वहाँ पर आपको उस PNG पर एक कोड दिखेगा जिसे आपको क्या करना है, मेरी ईमेल आईडी पर मैसेज करना है यानी कि सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद आपको एक QR कोड भेजा जाएगा, उस पर आप मुझे पेमेंट कर देना। पेमेंट करने के बाद में आपको जो है उस कार्टून कैरेक्टर की फाइल को सेंड यानी कि भेज दिया जाएगा। ठीक है, अगर आप किसी अदर वेबसाइट या फिर एनिमेटर से कार्टून कैरेक्टर खरीदते हैं तो आपको 600 से 700 रुपये का पड़ेगा। वहीं अगर आप किसी मोबाइल एनिमेटर से खरीदते हैं तो आपको 300 से 350 में कोई कार्टून कैरेक्टर देगा। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ 99 रुपीज़ में यानी कि 99 MRP में आपको एक कार्टून कैरेक्टर प्रोवाइड करा रहा हूँ आपकी कार्टून शॉर्ट वीडियो के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।